तुम उधर साइड में आ जाओ, इसको थोड़ा सा राउंड मारो, इसका राउंड करो पूरा, एक सुजाम घुमाओ, सुजाम है, घुमा के दिखाओ ना, हम तो वो तो दिखाना चाहिए। एक साइड हाथ से थोड़ा इधर उधर करके दिखा, थोड़ा घुमा के, फिर एक जगह पे जो दूर होता है ना उधर भी रखो, उधर रखो, थोड़ा पीछे करो, पीछे करो ना थोड़ा, आगे राउंड करो, हाँ उधर भी रखो, थोड़ा फ्री होता है ना, इधर रखो, इधर रखो, इधर रखो, हाँ थोड़ा चलो कटिंग में लेके चलो, तुम मैं कटिंग कर लेके वही हिसाब से थोड़ा पीछे आगे जाओ, कटिंग दिखा नहीं से कटिंग दिखाओ। पोस्ट करने के लिए तुम्हारे कैमरा में आ रहे हैं।
पोस्ट करो पोस्ट को हाँ चालू करें. ये पूरा अच्छा से दिलो जैसे पूरा ये कटिंग सब बराबर देगा. इसके अंदर लेके बराबर तो मेरे को पूरे